नमस्कार दोस्तों, डॉक्टर ज्ञान 24/7 चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे गले में दर्द, गले में खराश, गले में जलन, सूखी खांसी, फेफड़ों में इन्फेक्शन, गले का इन्फेक्शन, इन सभी समस्याओं से बचने के लिए बेस्ट सिरप जिसका नाम है जेडेक्स सिरप, जो कि डॉक्टर रेड्डी कंपनी द्वारा बनाई गई है। जेडेक्स कफ सिरप की पूरी जानकारी वो आगे मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। जेडेक्स कफ सिरप को कौन कौन लोग ले सकते हैं, इस सिरप को कितनी मात्रा में लेना चाहिए, क्या क्या इसके साइड इफ़ेक्ट हैं, क्या क्या इसके फ़ायदे हैं, इसके लिए बने रहे वीडियो में अंत तक। जेडेक्स कफ सिरप पुराने से पुरानी खांसी के लिए बेस्ट सिरप है। इसमें हम डोज की बात करें तो इसको एडल्ट में 10 ml तीनों टाइम सुबह, दोपहर, शाम खाना खाने के बाद ले सकते हैं। बच्चों में इसका डोज एज के अकॉर्डिंग डिसाइड किया जाता है। इसमें हम कंपोजिशन की बात करें तो इसके कंपोजिशन में डेक्स्ट्रोमेथार्पेन, हाइड्रोब्रोमाइड एवं क्लोरोफेनेरामाइन मेलेट होता है, जो कि ड्राई कफ को कंट्रोल करके फेफड़े एवं गले को साफ करने का काम करता है। बहुत से लोगों को डेंगू, मलेरिया व टाइफाइड होने पर भी तेज़ी से खांसी चलती है। ऐसी कंडीशन में भी जेडेक्स सिरप को ले सकते हैं। ज़्यादा मात्रा में लेने पर इस सिरप के कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिले हैं, जैसे चक्कर आना, जी मचलाना, मतली होना, हार्ट बीट बढ़ना आदि समस्या देखने को मिलती हैं। तो अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। यह वीडियो सिर्फ आपकी जानकारी के लिए है। कोई भी प्रोडक्ट यूज करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट इसका यह है कि इस सिरप को लेने के बाद ड्राइव न करें। एल्कोहल के साथ इस सिरप को ना लें। ब्रेस्ट फीडिंग मदर एवं प्रेग्नेंट वुमेन इस सिरप को लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर की कंसल्ट जरूर करवाएं। दोस्तों, इस प्रकार मेडिसिन से रिलेटेड और भी जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल डॉक्टर ज्ञान 24/7 को लाइक एवं सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।